ଆଜି ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କରିବି କୋଲକାତାର ସବୁଠୁ ଫେମସ୍ ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ ଦାଦା ବୌଦିର ବିରିୟାନୀ। ଏଇ ବିରିୟାନୀଟି ଖାଇବା ପାଇଁ ବହୁତ ଲମ୍ବା ଲାଇନ୍ ଲାଗିଥାଏ। ସେଇ ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟରେ ଯେଉଁ ପ୍ରସେସରେ ବିରିୟାନୀଟି ବନାଯାଇଥାଏ ସେଇ ପ୍ରସେସରେ ମୁଁ ଆଜି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଘରେ ବନେଇକି ଦେଖେଇବି। ୟାର ଟେଷ୍ଟ ତ ପୁରା ଏକଦମ ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗିବ। ଭିଡ଼ିଓକୁ ପୁରା ଫାଷ୍ଟରୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଏଁ ଦେଖିବେ। ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସ୍କିପ୍ କରିକି ଦେଖିଲେ ଆପଣ କିଛି ବି ବୁଝିପାରିବେନି, ତେଣୁ ଆପଣ ପାର୍ଟ ବାଇ ପାର୍ଟ ଏହାକୁ ଫଲୋ କରିବେ। ବିରିୟାନୀ ଆପଣଙ୍କର ପୁରା ଏକଦମ ପରଫେକ୍ଟ ଭାବରେ ବନିକି ରେଡ଼ି ହେବ। ତେବେ ଆଉ ଡେରି କରିବାନି, ଆଜିର ରେସିପିକୁ ଦେଖିନେବା। ତା ପୂର୍ବରୁ ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଥିବେ ତାହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତାଦ୍ଵାରା ଯେବେ ବି ମୁଁ ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିବି ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଆପଣ ଦେଖିବା ନାଗି ପାଇପାରିବେ। ବିରିୟାନୀ ବନେଇବା ପାଇଁ ଏଠି ମୁଁ 1 କେଜି ବାସମତି ରାଇସ୍ ନେଇଛି। ଏବେ ଚାଉଳଟିକୁ ଆମେ 1 ଘଣ୍ଟା ଯାଏଁ ଭିଜେଇକି ରଖିଦେବା। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଯେକୌଣସି କମ୍ପାନୀର ବାସମତି ରାଇସ୍ ନେଇପାରିବେ। ଚାଉଳଟି ଆମର 1 ସାଇଡ଼୍ରେ 1 ଘଣ୍ଟା ଭିଜିବା ଭିତରେ ବିରିୟାନୀ ପାଇଁ ଅନ୍ୟ ସବୁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିନେବା। ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଗୋଟେ କଢ଼ାକୁ ଗରମ କରିନେବା। ସେଇ କଢ଼ାରେ ଏବେ ମୁଁ ରିଫାଇନ୍ ତେଲ ଦେଇଦେବି 1 କପ୍। 1 କପ୍ ରିଫାଇନ୍ ତେଲରେ 1 ବଡ଼ ଚାମଚ ଦେଇଦେବି ଦେଶୀ ଗୁଆ ଘିଅ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ବଢ଼ିଆ ବାସ୍ନା ଆସିବ ଆମର ବିରିୟାନୀରେ। ଏବେ ଏଇ ତେଲ ଆଉ ଘିଅଟିକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଗରମ କରିନେବା। ଯେବେ ତେଲ ଘିଅ ବଢ଼ିଆ ଭାବରେ ଗରମ ହୋଇଆସିବ ଏବେ ଏଥିରେ କାଟିକି ରଖିଥିବା ପିଆଜ ଦେଇଦେବା। ଏଠି ମୁଁ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର 6ଟି ପିଆଜ ବ୍ୟବହାର କରୁଛି। ପିଆଜକୁ ପୁରା ଏକଦମ ପତଳା ପତଳା କରିକି କାଟିନେବେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମର ଜଲ୍ଦି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହୋଇଆସିବ। ଏବେ ଏଥିରେ ଆମେ ଲୁଣ ଫୁଣ କିଛି ବ୍ୟବହାର କରିବାନି, ଏମିତିରେ ହିଁ ଏହାକୁ ଧୀର ଆଞ୍ଚରେ ପୁରା ଏକଦମ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହେଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଭାଜିନେବା। ଧୀର ଆଞ୍ଚରେ ପିଆଜଟିକୁ ଭାଜିବାର ପାଖାପାଖି 10 ମିନିଟ୍ ପରେ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆମର ପିଆଜ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ କଲର୍ ହୋଇଆସିଲା ପରେ ଏବେ ଏଥିରେ ମୁଁ ଦେଇଦେବି 1 ବଡ଼ ଗ୍ଲାସ୍ ପାଣି। ପାଣିଟିକୁ ଦେଇକି ଭଲ ଭାବରେ ପିଆଜ ସହିତ ମିଶାଇ ନେବି। ଏବେ ଏଥିରେ ମୁଁ ଦେଇଦେବି 1 ବଡ଼ ଚାମଚ ଲୁଣ, କିମ୍ବା ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଆପଣ ଲୁଣ ଦେଇପାରିବେ। ତାପରେ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ କାଶ୍ମୀରୀ ରେଡ଼୍ ଚିଲି ପାଉଡ଼ର ନେଇଛି, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମର ବିରିୟାନୀରେ ବଢ଼ିଆ କଲର୍ ଆସିବ। ତ ଏଥିରେ ମୁଁ 3 ବଡ଼ ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ଦେଇଦେଲି। ଏବେ ଆମେ ଯେଉଁ ନର୍ମାଲ୍ ଲଙ୍କା ଗୁଣ୍ଡ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତି ରାଗ ଆସିବ, ସେଇ ଲଙ୍କା ଗୁଣ୍ଡଟିକୁ ଏଠି ମୁଁ ବ୍ୟବହାର କରୁଛି 3 ବଡ଼ ଚାମଚ। ଲଙ୍କା ଗୁଣ୍ଡଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଇସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଭଲ ଭାବରେ ମିଶାଇ ନେଇକି ଏଇ ଝୋଳଟିକୁ ଫୁଟିବା ପାଇଁ ଅପେକ୍ଷା କରିବା। ଝୋଳଟି ଆମର ଫୁଟି ଆସିଲାଣି। ଏହି ସମୟରେ କାଟିକି ରଖିଥିବା ବଡ଼ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର ଆଳୁକୁ ଏଇ ଝୋଳରେ ଦେଇଦେବା। ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଆଳୁଟି କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର୍ ଆସିଥାଏ, ଏହି ପ୍ରସେସକୁ ଫଲୋ କଲେ ଆପଣଙ୍କର ଆଳୁ ମଧ୍ୟ ଠିକ୍ ସେହିଭଳି ଭାବରେ କଲର୍ ଆସିବ। ଏବେ ଆମେ ଭଲ ଭାବରେ ମିଶାଇ ନେଇକି ଏହାକୁ କଭର୍ କରିନେବା ଆଉ ଧୀର ଆଞ୍ଚରେ 7ରୁ 8 ମିନିଟ୍ ପରେ ଏହାକୁ ଚେକ୍ କରିବା। ଆଳୁଟିକୁ ଆମକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ସିଝାଇବାର ନାହିଁ, ହାଫ୍ ବଏଲ୍ କରିବାର ଅଛି। ତ କିଛି ସମୟ ପରେ ଦେଖିବା ଆଳୁଟି ଆମର ସିଝି ଆସିଲାଣି କି ନାହିଁ। ତା ଭିତରେ ବିରିୟାନୀରେ ମସଲା ଦେବା ପାଇଁ ଅନ୍ୟ ଆଉ କ'ଣ କ'ଣ ମସଲା ଦରକାର ସେହିସବୁ ମସଲା ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଯୋଗାଡ଼ କରିନେବା। ବିରିୟାନୀରେ ଦେବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ମସଲା ଆମକୁ ଦରକାର ରସୁଣ ଆଉ ଅଦା। ଏଠି ମୁଁ 3ଟି ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର ରସୁଣକୁ ଚୋପା ଛଡ଼େଇ ନେଇଛି। ତାପରେ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ କିଛି କଟା ହୋଇଥିବା ଅଦା ନେଇଛି। ଅଦା ମଧ୍ୟ ମୁଁ 3 ଖଣ୍ଡ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର 3 ଖଣ୍ଡ ଅଦା ନେଇଛି। ଏମିତିରେ ଆପଣମାନେ ଯଦି ବୁଝିପାରିବେନି ତାହେଲେ ମୁଁ ଏଠି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଇ ଦେଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଭଳି ସାଇଜ୍ର 3ଟି ବଡ଼ ଖଣ୍ଡ ଅଦା ନେବେ, ତା'ର ଚୋପା ଛଡ଼େଇ ନେଇକି ଏହାକୁ ପୁରା ଏକଦମ ଛୋଟ ଛୋଟ କରିକି କାଟିନେବେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମକୁ ବାଟିବା ସମୟରେ ସୁବିଧା ହେବ। ଏବେ ଏଇ ରସୁଣ ଅଦାକୁ ଆମେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ରେ ଦେଇକି ଭଲ ଭାବରେ ଚିକଣ କରିକି ଏହାର ପେଷ୍ଟ ବନେଇ ନେବା।
तो ये देखूँ आमर पेस्ट तो बनिक रेडी हो सब गोटे गहरिया जगह नहीं नवा से जगह उपर गोटे सूतीर रुमाल देदेली बाटिकी रखि अदा रसुण बटा को या उपरे देद आउ ग्राइंडर रे जो भी टिके मसला लगी अल्प टिके पानी दे कि धोई नहीं कि या देरे दे देली एबे रुमाल टी को भल भाव में मोड़ी नहीं कि यार रस बाहर को बाहर करी नबा बिरयानी रे बट्टा जाइथिबा मसला दिया जाए नी एही भली भाव रे यार रस ही केवल व्यवहार करा जाए था तो या को मु चिपुड़ी कि भल भाव यार रस बाहर बाहर कर नेली जो खदखदड़िया अंश रहीगला अदा रसुण र यहाँ आम फोपाड़ी जदि आप चिकेन तरकारी बनाऊँगी तेल यही अदा और रसुण खदड़िया अंश व्यवहार करें तो ये यहाँ सैड रखिद बिरयानी रे मेन मसला हूँ खोआ तो ये देखूँ मु 200 ग्राम रो खोआ नहींदेवी गरम उषुम गरम क्षीर देदेवी क्षीर दे कि आम 10-15 मिनट भिजे कि रखा बिरयानी रे बढ़िया कलर आसवापी आ भल स्वाद आनीदेपी मेन जिनस केसर व्यवहार करवा तो ये पाउच वाला मु केसर नहीं आकोसी ग्रोसरी दुकान रे आपण मैंने कहे मिल जाव आपण को एवं यह खोली नहीं कि क्षीर दिहरे मुदेवी ये केसर को केसर को दे सारापर एवं चामच साहब भल भाव मिसई नहीं कि यह सैड्रे रखिद ताबर आम चलतु देखने जो आलू को बॉईल होवाप छाड़ी से आलूटी आमर सीझला कि ना तो यार मुझे कवर खोलिकी देखा आलूटी आमर सीझी आस ना तो ये मुझे कंटा चामच नहीं नेमी से चामच साहब भाव में फुटे कि यहाँ चेक करेंगे जदि देखूँ सहज भाव में फुटी आसो तेल जानवे जे ये आम आलूटी हाफ बॉइल हो आम काढ़ी नवा एठार आम जी आलू सीझा कथा ठीक से ही भाव ही सीझी बेसी सीझी जाए एबे ये ग्रेवी भितरे मु देदेवी दुईटी आलू बुखारा रेस्टोरेंट तो आलू बुखारा दि जाए थाए जदि आपण नाले स्कीप करें कि असुविधा ना एबे एटी देखु मु 500 ग्राम रो चिकेन नहीं चिकेन गुड़ी को बड़ बड़ पीसेस रे काटिकी नहीं बिरयानी रे बड़ बड़ पीस रे ही चिकेन को कटा जाए थाए छोट छोट पीस करके कटा जाए न थाए एठी मु तीनोटी बड़ साइज रो लेग पीस नहीं आउ दुई तीन खंड मुझे बड़ बड़ साइज रो चिकेन को एबे आमे ए चिकेन देहरे देदबा स्वाद अनुसार लुण लुणटी आपण देखिक ही देबे कारण आमे प्रथमे पियाज भाजीबा समय रे पानी दिला समय रे आमे लुण देथिले तो से अनुसार आपण देखिक ही देबे तो ये मु अल्प किछि लुण देदेवी चिकेन टी आमर सिझिबा लुणटी को दे सारापर एबरे मुदेवी जो चिपुड़ी की रस बाहर करते अदा रसुण से अदा रसुण पानी को देद पाटी को दे सारापर भल भाव मिसई नहीं कि यह कवर करके छाड़ीद चिकेन टी जेपर्यंत आमर अधा न सीझी बिरयानी रे सब बेले ही अधा अधा सिझा जाए थाए आउ बाकी जो सिझा आमर हम से दम देला बेले से सिझी जीव तेबे चिकेन टी तो आम गोटे साइड रे सिझु था या भितर आम बिरयानी भात प्रस्तुत करी नबा भात बसेबापी मु पानी को प्रथम गरम करी पानी ये आम अल्प गरम हो समय मुदेवी गोटे बड़ चमच लुण लुण दे सारापर एवं ए किसी गोटा गरम मसला देदेवी तो गरम मसला रे कौन कौन नहीं देखिए देखु दुईटी तेजपत्र दुई खंड डालचीनी गोटे चक्रफुल सात रु आठटी गोलमरीच गोटे गोटे अलैच तीन रु चारोटी लवंग आ गोटे अनाजी फूल ए सब कु भल भाव आम कि समय पर कवर करके छाड़ीद जेपर्यंत आम पाटी बढ़िया भाव फुटी न जाटी आम फुटु फुटु आम चलतु चाउलटी को धोई नवा तो चाउलटी को ये भिजेबार पखापाखि गोटे घंटा हो गला
चावल को धोईबा समय गोटे कथा मन रखिबे, बेसी या को रगुड़े रगुड़े कि धोईबेनि, नचे आमर चावल टी भांगिबा स्टार्ट हो। चावल को हल्का भाव में धोई नहीं कि ये फुटुवा पानी रे आम दबा। यही समय आपण चाहिए मसला गुड़िक काढ़ी पारे, यार जो फ्लेवर जीवा कथा पानी रे तो से फ्लेवर गुड़ा चलीगला। एबे याकु धोई रखि चावल को मुझे देदेली। ये भात टी हाँपी बेसी टाइम लग न था, मात्र 10 मिनिट भितर यही चावल टी आम बनिक रेडी। आ चावल को मध्य आमको पूरा सिझेबार ना, अधा अधा सिझि थी भाव में ये चावल टी आमको छाणवार अच्छी। चावल आमर गोटा गोटा रही एद्रे मु गोटे बड़ चम्मच देदेवी रिफाइन तेल। तेल दबा द्वारा आमर चावल टी पूरा एकदम गोटा गोटा होकर रहा। एद गोटे चामच लेंबूर रस, ये मुझे लेंबू को चिपुड़ी नहीं कि यार रस बाहर करदेवि। ये रसटी देर चावल पूरा एकदम गोटा गोटा होकर तले भात आम बिलकुल भी लगभग। तेल लेंबू रस दे सारापर यह भल भाव थे मिसई नवा, मिसई नहीं कि यह अधा कभर करी चावल टी आम सीझेबा। तो ये पखापाखि 8 रु 10 मिनिट हो गला। 8-10 मिनिट पर मुझे देखा देखूँ चावल टी एटी आमर अधा अधा सीझी आसमें छाणी नवा। चावल टी को गाड़बे सीधा गोटे चला हो कि छाकुणी जेकोसी भितर रखिकी ये चावल टी आम छाणी नवा। छाक नहीं सारापर यह उठे कि आउ गोटे जगह को ट्रांसफर करदबा, जहाद्वारा कि एक्स्ट्रा जहाँ भी पानी थी आउ गोटे जगह रे पानी निगेड़ निगेड़ कि सबुतक पानी आमर भातर बाहर को बाहरी जीवो। आउ ये चावल टी को आम फैन तले सुखापी छाड़दबा। तेब भात तो आम रेडी सारे, चिकेन टी आम केते दूर सीझला चलतु देखी नवा। तो ये मुझे आप कवर खोल के देखे दूसरी देखूँ चिकेन टी आम बढ़िया भाव में सीझी आसला। हाफ बॉईल ही चिकेन को करी एमें गैस टी को बंद करद। गैस टी को बंद कर सारापर सब लास्ट रे देद 2 चम्मच बिरयानी मसला, जहाद्वारा कि चिकेन ग्रेवी रे आमर बढ़िया टेस्ट सहित तो बढ़िया बास्ना आसव। तेब ग्रेवी तो आमर पूरा एकदम रेडी बिरयानी रे दबापाई। एबे आमे यहाँ को साइडर रखिदबा। आउ केते बढ़िया कलर आपण मानक मुझे देखे दूसरी, ये कलर रु ही आपण माने जानी पारुथबे जे बिरयानी टी आमर केते टेस्टी हबा नेकी जाउची। तो एठारे आपण माने देखि पारुथबे केते सुंदर कलर आसची, ये कलर रु ही आपण माने जानी पारुथबे। बेसी किछि कहिबा नेकी पड़िबनी आपण मानक। एबे मु आपण मानक देखे दौर जो बिरयानी रे जो सेंट आसी थाए से सेंट किपर बना जाए था। प्रथमे आमे गोटे बाउल नहीं नबा, से बाउल रे एबे मु 3 बड़ चम्मच दे देबी गोलाप जल। एई गोलाप जल टी आपण को जे कोनोसी राशन दुकान रे मिल जिवो, तो एई गोलाप जल आपण जाई के मागिबे बिरयानी रे व्यवहार करिया पई, तो से माने आपण को दे देबे। गोलाप जल तो 2 प्रकार अच्छी, मुहरे लगे वाला गोलाप जल आउ खाइबा वाला गोलाप जल। 3 चम्मच गोलाप जल दे सारापर एबे एद्रे मु देदेवी केवड़ा जल, जी गोलाप जल देती से 3 चम्मच देदेवी केवड़ा जल। ये केवड़ा जल गोलाप जल दे सारापर बिरयानी रे जो आमर मेन सेंट टी आसी थाए से बास्ना ये अतर रु ही आसता। ये अतर रु आम देद 3 ड्रॉप, जदि आपण कम क्वांटिटी रे बिरयानी बनाऊंट ताहले मात्र गोटे ड्रॉप ही देबे। बेसी ए ड्रॉप देले आउ बिरयानी रो टेस्ट ही बहुत खराब हो, खाई परिबेनी। तो गणी गणी की एठी मो 3 ड्रॉप ही दे दोची। 3 ड्रॉप दे सैला परे ए केवड़ा जल गोलाप जल सहित बढ़िया परे मिसई देबी। तापरे ए गोलाप जल आउ केवड़ा जल रे गोटे चुटकी दे देबी केसरी रो फूड कलर। ये फूड कलर दबा द्वारा आमर बिरयानी रे बढ़िया कलर आसीब। रेस्टोरेंट रे आपण जेमती देखुचंती बढ़िया कलर आसी थाए ठीक से ही भली भाव रे कलर आसीब।
एबे आमे बिरियानी दम दबापाई गोटे हांडी नै नबा से हांडी देरे एबे मु 2 चम्मच पाखापाखी दे देबी गुआ घी घी देकि हांडी सारा सबुआडे बढ़िया भाव लगे दबा घीटी सबुआडे लगे सारा पर एबे मु बड़ बड़ पीस करके चिकेन ग्रेवी आउ चिकेन को दे देबी आउ किछि आलू मध्य दे देबी तापरे एद्रे दे देबी फेंटी के रखिते बा दही को दही देरे अल्प टिके लुण देके या को भल भाव फेंटी नै थिली तो एठी मु 3 चम्मच पाखापाखी दे देली दही तापरे एठी गोटे बड़ चम्मच दे दबा बिरियानी मसाला दे सैला परे जो केवड़ा जल आ गुलाब जल गोळे के रखिथिले से दिरु एबे मु 1.5 चम्मच दे देबी तापरे एठी मु दे देबी जो खुआ आ खीरो केसर को गोळे के रखिथिले तादरु दे देबी 3 बड़ चम्मच तापरे आमे सब्बा लास्ट रे दे दबा भात को भात एठी मु 4-5 मुठा भात को सबु आडे खेळे खेळे की दे देबी जहा द्वारा कि हमर आलू चिकन बढ़िया भाव कवर हो जीवो भल भाव खेळे नै सैला परे या उपरे मु एबे दे देबी गुआ घी 2 चम्मच तापर एठी दे देबी 2 बड़ चम्मच बिरियानी मसाला दे सैला परे फोनी आउ थरे दे देबी खुआ आउ जो खीरो केसर गोळे के रखिथिले तादरु दे देबी 3 चम्मच तापर एद्रे आमे जो चिकन रो ग्रेवी बने के रखिथिले ताकु साइड साइड रे दे दबा तापर आमे जेउ प्रोसेस को तळे फॉलो करथुले सेम प्रोसेस को उपरे मध्य रिपीट करिबा ए बिरियानी टी खाइबा पई बहुत ही टेस्टी लागिवो स्टेप बाय स्टेप आपण फॉलो करिवे देखिबे आपण को बिरियानी पूरा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल लो ही बनिके रेडी हबो एबे सबा लास्ट रे भात देई साइला परे जो आमे अतर आउ गुलाब जळ केवडा जळ गोळे के रखतिले तादरु 1.5 चम्मच दे दबा 1.5 चम्मच दे साइला परे खोआ आउ खीरो जो केसर गोळे के रखिले ताकु मध्य सबा लास्ट रे सबुतक दे दबा दे सैला परे एबे एद्रे मु दे देबी 2 चम्मच बिरियानी मसाला आउ लास्ट रे साइड साइड रे दे दबा जो चिकन रो जो ग्रेवी रखिथिले सेई चिकन ग्रेवी को साइड साइड रे दे दबा एबे एठी देखंतु मु किछि अट्टा को चकुटी नै छी सेई अट्टा को एबे लंबा लंबा करके हाथ रे एमते दळी दळी की चारि साइड रे आमे सील करि नबा जहा द्वारा कि बिरियानी रो बांफटा बाहर को बाहरी बनी पूरा एकदम कवर हे कि रहिबो एई बळी भाव परे पूरा चारि पट जंक ही लगे दबा चारिपट लगे सैला परे ढांकुणी देकि या को भल भाव आमे 2-4 थर विधा मारिकी या को भल भाव टाइट करी नबा टाइट करी नै सैला परे एबे देखंतु गैस उपरे मु गोटे पुरुणा तावा बसै नै छी ए तावा उपरे ही आमे ए हांडी टी को रखिकी धीरो आंचो करिकी मात्र 20 मिनट पई दम दबा पई छाडी दबा जदि आपण चुल्ली रे ए बिरियानी टी को बनाउचंती ताले आउरी बढ़िया चुल्ली भितर जो अंगार थिबो सेई अंगार को कौन करिबे ना ए थाली ऊपर रखी देबे थाली ऊपर रखिबा द्वारा कौन हबो ना बिरियानी रे जो आमर ऊपर अंश अछि तादरे बढ़िया कलर आसीबो जदि न व्यवहार करिये नै चाहौं चंती ताले किछि कथा नै एमतिरे भी आपण को बिरियानी बढ़िया टेस्ट लागिबो तो पाखापाखी आमर एटी बिरियानी को दम दबार 20 मिनट हे गलाणी 20 मिनट परे एबे मो गैस टी को बंद करी देबी बिरियानी टी आपणकर दम दबार हेइछि कि नाही केमिति चेक करिवे जो साइड रे आमे अट्टा सब देइ चंती से अट्टा देखिबे सुखीबा जेतळे आरंभ कर दबो तो जानिबे जे आपणकर बिरियानी टी दम दबार पाखापाखी हेइ गलाणी एबे या को किछि समय पई ठंडा हवा पई छाडी दबा ठंडा हेइ गला परे एई अट्टा रो डो को आमे गोटे छुरी साहाज्य रे हो किंबा चम्मच साहाज्य रे एहा को काढ़ी नबा
एबे आपण माने धैर्यर सहित देखंतु बिरयानी रो कलर केते परफेक्ट भाबरे केते सुंदर देखा जाउचे। कलर टी कैमरा टे हुए तो सेतरा सुंदर देखा जाउ नथाई पारे किंतु रियल ले बहुत ही सुंदर देखा जाउतला। आ फाइनली एहा को आमे प्रथमे थरे मिसे नबा मिसे ने साइला परे आपण गरमा गरम बिरयानी ट्राई करिवे। गरमा गरम बिरयानी खाइबार मजा किछि अलगा थाए। आलू मांस पूरा एकदम परफेक्ट भाबरे आमर सिझी जाइछि। घरे तो समस्ते आमर खाइकी बहुत ही प्रशंसा कले जे बाहर परीक्षा पूरा एकदम बिरयानी बनेकी रेडी होइछि। सेतिपई भाबिली कि आपण मानक सहित शेयर करिवि। जदि आजर रेसीपी को देखला परे आपण मानक पसंद आसी थाए आम चैनल ताहले प्लीज आम चैनल टी को सब्सक्राइब करिने बे आ पाखरे थिबा छोटो बेल आइकन को क्लिक करिने बे ता द्वारा जेबे भी मु नुआ नुआ वीडियो अपलोड करिवि सर्वप्रथमे आपण देखिबाने के पाई परिबे। तेबे एही बिरयानी टी को देखला परे तो मु आउ जम्मारु बिल्कुल भी रही पारु नै। गरमा गरम बिरयानी खाइबाने की बहुत ही इच्छा कलानी। तेबे एही रेसीपी को देखला परे आपण माने निश्चित थरे घरे ट्राई करिवे। ट्राई कला परे आपण मानको केमती लागिला मते कमेंट करिया पई बिल्कुल भी भूलिबेनी। तेबे मु जाऊ छी गरमा गरम बिरयानी खाइबा पई। आपण माने भी बनेबे खाइबे आ केमती लागिला निश्चित भाबरे कहि।